वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है खांसी, जो कि एक बहुत बढ़ता हुआ मर्ज़ है और अमूमन अक्सर लोगों को सर्दियों में खांसी के मसाइल दरपेश आते हैं। ये शरबत उन लोगों के लिए है जो बहुत शरबत पी पी के थक चुके होते हैं। ये आपका इसी सीज़न आने वाला एक बहुत बेस्ट सिरप है। इसके अंदर आपको आईवी वाइल्ड लीफ एक्सट्रैक्ट के साथ आपको ये दिया जाता है और इस शरबत का नाम है कॉपर प्लस। और इसके फ़वाइद आपको मैं बताता चलूँ। खांसी से आराम के लिए बलगम को पतला करके खारिज करने में मदद करता है। खुश्क खांसी में मुफीद है। सांस लेने में आसानी पैदा करता है। गले की खराश में मुफीद है और यह आपको शुगर फ्री के साथ दिया जाता है। इसका डोसेज आपको बताता चलूँ। चिल्ड्रंस बच्चों के लिए 5 साल से कम उम्र बच्चों के लिए 2.5 मिलीलीटर दिन में 3 मरतबा, 5 साल से 12 साल तक 5 मिलीलीटर दिन में 3 मरतबा, 12 साल से ज़्यादा उम्र के लिए 10 मिलीलीटर दिन में 3 मरतबा। और ये एक मल्टीनेशनल कंपनी है हिल्टन। इसकी आप जैसा कि प्राइस देख सकते हैं 280 रुपीज़ है। ये उनके लिए बहुत अच्छा शरबत है जिनको ठसके वाली खांसी लगती है और वो बहुत परेशान होते हैं। इंशाल्लाह मेरे कहने से ये शरबत लीजिए। ये आपको हर अच्छे मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा और ये आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। इंशाल्लाह आप इस पर अमल करिए, इसको पीजिए और कमेंट बैग में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।